আমাদের এই পশ্চিমবঙ্গ ভারতবর্ষের অঙ্গীভূত হয়েছে তাই আমরা তাকে ধন্যবাদ জানাই তারই নামাঙ্কিত আমাদের এই মঞ্চ এবং শ্যামা প্রসাদ কারক সেবা সমিতি তিন বছর হল আমাদের এই পুজো আমরা অন্যদের মতো निबंधक है विश्व का सबसे बड़ा आज पूरा पूरी तरह से सरकार का बात करने लगा अपने खुद का दस्तूर लिख सकता है आपके भैया की ना की उसमें खंडन नहीं था सेवा <laughs> प्रसाद <laughs>

जो बड़े आतंकी हमले हुए चाहे नाइन इलेवन हो चाहे लंदन ट्यूब बॉम्बिंग हो या भारत में दशकों से जो बड़ी बड़े बड़े आतंकी हमले हुए उन सबके साथ कहीं ना कहीं आतंक के इतनी ठिकानों से जुड़ते हैं आतंकियों पर हमले की खबर से बौखलाए पाक ने भारत पर हमले करना शुरू कर दिया लेकिन पाक की हर मिसाइल और हर ड्रोन को न सिर्फ भारत ने तबाह किया बल्कि पाक ने ज्यादा हवाई सैन्य ठिकानों को भी बर्बाद कर दिया तबाही का तो मंजर देख घुटनों पर आया पाकिस्तान ने लगाने लगा भारत की आक्रमक कार्रवाई के बाद पाकिस्तान बचने के रास्ते खोजे पाकिस्तान दुनिया भर में तनाव कम करने के लिए गुहार लगा और पूरी तरफ पीटने के बाद इसी मजबूरी में दस मई की दोपहर को पाकिस्तानी सेना ने हमारे एनजीएलओ को संपर्क किया पाकिस्तान के किलो पर भारत ने तबाही का तांडव किया और पहलू के, के सिंदूर उजाड़ने वाले आतंकियों के घर उजाड़ दिए आतंकियों ने हमारी बहनों का सिंदूर उजारा इसलिए भारत ने आतंक के ये हेडक्वार्टर दिया दुनिया ने ये देख लिया ये नया भारत है और ऑपरेशन सिंदूर की प्रोसेस भारत का न्यू नॉर्मल है जहां अपनी शर्तों पर आतंक का मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है आतंकियों और उसके सर पर सरकारों का असर एक साथ किया जाता है और, किया जाता। और भारत पर आप खाने वालों को मिट्टी में मिला दिया जाता है भारत माता की भारत माता की भारत माता की আমরা অনুষ্ঠান সূচি বলতে রাখি এবছর আমরা অনুষ্ঠান সূচি বলতে

পশ্চিম বাংলা অন্তর্ভুক্ত হয়ে যেত কলকাতার উনিশশো সাতচল্লিশ সালে চলে আসে

オーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオーシャンオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオオ

সময়টা বারোশো সাল বাংলার সিংহাসনে তখন মহাপ্রতাপশালী ধর্মপ্রাণ রাজা বল্লাল সেন তিনি এক রাতে মহিষাসুর বর্দি দশভূজার স্বপ্ন দেখেন স্বপ্নের আদেশ মতো ঢাকার নিকটবর্তী এক জঙ্গল থেকে দেবী দশভূজার একটি বিগ্রহ উদ্ধার করেন বিগ্রহটি আচ্ছাদিত বা ঢাকা ছিল বলে তিনি এর নাম করেন ঢাকেশ্বরী এবং প্রতিষ্ঠা করেন Ya que se